एसएससी सीएचएसएल 2025 का जो 10 अप्रैल को सेकंड शिफ्ट में जो एग्जामिनेशन हुआ है, जो टाइपिंग टेस्ट हुई है, वो तकनीकी समस्या यानी टेक्निकल ग्लिचेस की वजह से उसको रद्द कर दिया गया है। अभी एक नोटिस निकाला है अंडर सेक्रेटरी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, जिसमें क्लियरली मेंशन है कि 10 अप्रैल को जो सेकंड शिफ्ट हुई है उसको रद्द किया जाता है और आपकी ये जो परीक्षा है वो 22 अप्रैल को रिशेड्यूल कर दी गई है। 17 अप्रैल को आपके एडमिट कार्ड जारी हो जाएंगे। तो जो बच्चे इस प्रॉब्लम से ग्रसित थे, जिन्होंने ये प्रॉब्लम फेस की थी, उनको काफ़ी डर लग रहा होगा कि उनका क्या होगा, तो उनके लिए एक राहत भरी खबर है। आपके पास कुछ टाइम और मिल गया है, अच्छे से प्रैक्टिस करके जाइए। ऑल द वेरी बेस्ट।